डगोना वाटरफॉल मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिला मुख्यालय से लगभग 65 किलोमीटर व बाजार से लगभग 45 किलोमीटर दूरी पर स्थित अत्यंत मनोहारी स्थान है। यह बुढ़नेर नदी पर ग्राम गौरहा कन्हारी के बीच स्थित है। वाटरफॉल के चारों तरफ से घने वृक्ष एवं मनोहारी जंगल हैं। डगोना हिंदी के डग शब्द से बना है, जिसका अर्थ है कदम। इस स्थान पर नदी दो चट्टानों के बीच से गुजरती है, जिसे सिर्फ एक डग कदम में पार किया जा सकता है, इसीलिए इसका नाम डगोना पड़ा। डगोना फॉल में बुढ़नेर नदी का पानी अत्यंत तीव्र वेग से बहता है और पानी के बहाव के कारण पहाड़ी की मिट्टी और चट्टानों का कटाव हो जाने से गहरी संकरी नाली के समान संरचना बन गई है और संपूर्ण बुढ़नेर नदी इसी नली रूपी संरचना से बहती है।